नमस्कार साथियों, उत्तर प्रदेश प्रयागराज से मैं विवेक बीकेपी ब्लॉक में आपका स्वागत करता हूं। आशा करता हूं आप लोग सब लोग ठीक हैं। और अगर आप लोग एसएससी सीएचएसएल 2019 के एस्पायरेंट हैं तो मैं इसमें आपको फाइनल जो एसएससी सीएचएसएल की प्री की कट ऑफ है उसके बारे में बात करूंगा। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें। और अगर आप ये वीडियो पूरी जरूर देखें, पूरा वीडियो देखेंगे आप तभी समझ पाएंगे कि मैं कहना क्या चाह रहा हूँ। और जो इसका डिस्क्रिप्टिव उसके बारे में बताऊंगा कि कैसे आप उस डिस्क्रिप्टिव में अच्छे नंबर लाएं, और टाइपिंग के बारे में बताऊंगा, उसके भी सजेस्ट करूंगा कि क्या फॉलो करें जिससे आप फाइनल सिलेक्शन पा सकें एसएससी सीएचएसएल 2019 के बारे में। देखिए, पेपर हो चुका है सीएचएसएल 2019 का और आंसर की भी आ चुकी है। रिजल्ट 15 जनवरी 2021 में आना है। इसकी कट ऑफ के बारे में मैं इतना बता दूं, सीधा कट ऑफ पे आएंगे कि कट ऑफ कितनी जा सकती है। यदि आप यूआर कैटेगरी में हैं और आपके 135 से 140 हैं, आप 100% सेफ हैं, 100% सेफ हैं। यदि आप ओबीसी हैं और आपके 130 से 135 हैं, आप 100% सेफ हैं। यदि आप एससी हैं, 125 से 130 हैं, 100% सेफ। एसटी 120 से 125, 100% सेफ। प्रीलिम्स क्वालिफाइड हो जाएंगे आप लोग। और मेंस में आप, मेंस के लिए भी मैं बताता हूं, आप प्री में इतने आए आपके, आप क्वालिफाइड हो जाएंगे। आपका प्री से बाहर नहीं होंगे जो मैंने कट ऑफ बताई। और ये बहुत सोच समझ के बताई गई है। कैसे है क्या है वो बाकी आपका मन है, और समझिए जो भी है। नॉर्मलाइजेशन के बाद भी जो भी नंबर बढ़ रहा है, मैं फाइनल प्री की कट ऑफ बता रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद डिस्क्रिप्टिव की तैयारी कैसे करें। डिस्क्रिप्टिव के लिए एक बुक है जो कि बुक के लिए तो मैं ये बोलूँगा कि डिस्क्रिप्टिव में ना इस समय जैसे सीजीएल टायर 3 हुआ है उसमें प्रेसी वगैरह आ गई थी, क्योंकि यूएफएम का मैटर बहुत था। और मुझे पूरा चांस लग रहा है कि इस बार डिस्क्रिप्टिव में ऐसे के साथ में प्रेसी आएगी। तो प्रेसी की भी तैयारी बहुत ज़रूरी है। प्रेसी की तैयारी कैसी करनी है, क्या करनी है, बहुत सारे चैनल्स हैं यूट्यूब पे, उनको भी फॉलो कर सकते हैं। अगर आप लोग कहेंगे तो मैं भी इस पे अपने चैनल पे 1-2 वीडियो बना दूंगा कि कैसे प्रेसी बहुत अच्छा कर सकते हैं, ऐसे कैसे अच्छा कर सकते हैं। बाकी सीजीएल टायर 3 के लिए एक बुक आती है, वो डिस्क्रिप्टिव के लिए ही आती है। उसमें सीएचएसएल का भी वही, अब ऐसे लेटर जिसमें लिखना है सेम वही है। सीएचएसएल टायर 2 सीजीएल टायर 3 में कोई अंतर नहीं है, सेम टू सेम है, बस मार्किंग इसमें कम होती है, थोड़ा नंबर कम आता है सीएचएसएल में। इसके बाद टाइपिंग। देखिए, सिलेक्शन पूरी प्रक्रिया है। फाइनल सिलेक्शन लेना है तो आपको इस चीज़ों से गुजरना पड़ेगा। कितनी मेरिट जाती क्या जाती वो बात की बात है। पहले आपको अगर सारी प्रक्रियाएं समझ लीजिए। अगर आप टाइपिंग, सबसे पहले एक चीज़ जान लीजिए, आज से ही टाइपिंग में लग जाइए। अगर आप सीएचएसएल में अच्छा नंबर ला रहे हैं तो आज से। आप सोच रहे होंगे आज से लग जाइए या टाइपिंग तो बहुत, भाई साहब जब आप आज से लगेंगे ना तब आप क्वालिफाइड हो पाएंगे। और अब तो पेपर वाला भी नहीं रहा, इजी रहा है। अब तो ऑनलाइन ही सीधा टाइपिंग होती है। 1750 वर्ड लिखने पड़ते हैं। मैं 2 बार दिया हूँ, 14 में दिया था, 2014 में पहली बार, 17 में दिया हूँ, और 16-17 में पेपर ही, 15-16 का पेपर ही नहीं दिया था सीएचएसएल का। इस बार फिर दिया हूँ। इस बार मेरे नंबर अभी आंसर की से ठीक ठाक है, 160 के ऊपर ही है। और आप लोगों से मेरी रिक्वेस्ट है, आप लोग अभी से टाइपिंग में लग जाइए। ये मैं बात कर रहा हूँ सीएचएसएल 2019 के कैंडिडेट्स के लिए। अगर आप हैं, और कट ऑफ मैं बता ही चुका हूँ आपको कितने नंबर है, आप वो समझ ही गए हैं, तो अभी से लग जाइए। और अगर आशा करता हूँ आपको मेरी ये वीडियो लगेगी, अच्छी लगेगी, तो आप ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, लाइक करेंगे। जय हिंद।